मैक्सिमम लोग जानना चाहते हैं सर आप पैब्लो को क्या प्रोडक्ट दे रहे हैं जो यूज़ कर रहे हैं जिससे उसके बाल बहुत अच्छे हो गए। आप इसको बच्चे को क्या दे रहे हैं जॉय को जिससे इसके बाल बहुत अच्छे हो रहे हैं, बालों की लेंथ बड़ी हो रही है, कोट में शाइन आ रही है, ड्राइनेस नहीं है, बाल झड़ने बंद हो गए। तो डेफिनेटली मैं आपको सजेस्ट करता हूं दिस इज वेलवेट। ये जो वेलवेट है दिस इज वन ऑफ द फाइनेस्ट प्रोडक्ट जो मैंने आज तक लाइफ में यूज किया है। मैं सभी प्रोडक्ट्स मैं किसी की ये नहीं कह रहा हूं कि कोई प्रोडक्ट अच्छा नहीं है कोई भी, लेकिन अगर मैं पैसों की बात करूं और मैं रिजल्ट की बात करूं तो वेलवेट इज वन ऑफ द फाइनेस्ट जो मैं अपने डॉग्स के लिए यूज करता हूँ या जो मैं अपने मेरी केयर में जो डॉग है उनके लिए रिकमेंड करता हूँ।